अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह ताला की रहमत करम फजल और शुक्र के साथ आज का नया व्लॉग करते हैं शुरू। तो व्लॉग शुरू से पहले मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। तो आज मैं शाम भाई, बिलाल भाई और पीछे एक भट्टी साहब हैं, हाफिज जी हैं, ये मेरे घर नहाने के लिए आए थे। तो अभी हम बुरे वाला जा रहे हैं, ये अपने घर जा रहे हैं। तो अभी ये खप करते हुए जा रहे हैं। तो व्यूअर्स अभी मैं 261 जा रहा हूँ, वहाँ पे बाइक का टायर चेंज करवाना है। बाइक का टायर पिछला पंचर हो गया था और काफ़ी ख़राब हो चुका है। अभी वहाँ पे चलते हैं डीसी भाई के पास और वहाँ से टायर चेंज करवाते हैं और आपको भी दिखाते हैं। तो अभी ये टायर डाल के दे रहे हैं। मैंने इन्हें 2 बजे का फ़ोन किया हुआ था, अभी 4 बज चुके हैं और ये अभी लेके ही नहीं आए। तो मुझे लगता है आज हमें अकेडमी भी नहीं जाना पड़ेगा, ये टायर पर ही देर लग जानी है। आप लोग देख, सारा ख़राब है। मैं भी घर से इसी तरह ही लेके आ गया था। और ये लाची भाई ने यहाँ पे शोर डाला हुआ है कमेटी वगैरह का, ये आप लोग देख सकते हैं। बाकी अभी जब टायर मंगवाते हैं तो डलवाते हैं तब आपको दिखाएंगे। अभी इनसे डीसी भाई से कहते हैं कि वो कुछ करें और टायर लेके आएँ कहीं से। तो व्यूअर्स अभी मैं अकेडमी जा रहा हूँ, डीसी भाई को कहा कि वो टायर लेके आ जाएँ। मैं अकेडमी से होकर आ जाता हूँ, वो टायर लेके आ जाएंगे और फिर जब मुझे छुट्टी हो जाएगी मैं शाम को फिर इनसे टायर चेंज करवाऊँगा और आपको भी दिखाऊँगा। अभी मैं अकेडमी जा रहा हूँ और आप सफ़र इंजॉय करें तब तक। जब अकेडमी जाके आपसे बात करता हूँ पहुँच के अकेडमी के बाहर, और फिर जब छुट्टी होगी तब मुलाकात होगी, क्योंकि अकेडमी के अंदर मोबाइल यूज़ करना तो मना है। तो चलिए सफ़र इंजॉय करवाते हैं आपको। और हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं। अगर आप बुरे वाला में आएँ और बुक्स वगैरह लेनी है तो इनकी शॉप है मुनीर किताब घर, वहाँ पे ज़रूर आइए, आपको खुसूसी रियायत करेंगे। अली भाई ये वीडियो नहीं बनाने दे रहे, यहाँ पे देख सकते हैं। और ये सजावल भाई और उनके भाई, यहाँ पे हमारे दोस्त मिले हैं हमें, और अभी देखते हैं ये हम सबको कितनी रियायत करते हैं। तो व्यूअर्स अभी मैंने खत वगैरह करवा लिया, हो सकता है कल मुल्तान जाना पड़े। बताइएगा न्यू लुक कैसी लग रही है। और अभी घर चलता हूँ, घर जाके आप लोगों के लिए वीडियो एडिट करता हूँ। जो काम वगैरह थे वो तो ख़त्म कर लिए हैं, ख़त्म कर लिए हैं। और अभी आप लोगों के लिए घर जाके वीडियो एडिट करनी है। होप्स हो कि घर कोई काम ना हो, अगर कोई काम हुआ तो वो करेंगे, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। और ये आप लोग देख सकते हैं टायर मैंने खोला है और डीसी भाई अब उसे फिट करेंगे। तो मेरी हालत बहुत बुरी हो चुकी है पसीने वगैरह, और अभी बस वो फिट कर रहे हैं, आपको दिखाते हैं और फिर घर को चलते हैं। तकरीबन रात के 8 बज रहे होंगे और बाकी अभी फिट कर रहे हैं, वो आपको दिखाते हैं, फिर चलते हैं घर को। तो अभी आप लोग ये देख सकते हैं डीसी भाई अभी टायर खोल रहे हैं, और बाकी तो मैंने खोल दिया, वो एक नट नहीं मुझसे खुला था जो ये खोल रहे हैं। अभी टायर चेंज करते हैं। ये डायमंड का ये नया टायर पड़ा है, 1800 का आया है। और अभी तो टायर काफ़ी महंगे हो चुके हैं। लास्ट टाइम मैंने दोनों 2600 में डलवाए थे, और अभी देखें कितनी देर में डाल के देते हैं। वैसे ये इनके यहाँ काम तो तसल्ली बख्श ही किया जाता है, आपको टाइम बहुत ज़्यादा टाइम निकाल के आना पड़ता है इनके पास। आपको मैंने आज इन्हें 2 बजे की कॉल की हुई है और ये इन्होंने टायर ही नहीं लेके आए। अब तकरीबन रात के 8 बजे ये टायर लेके आए हैं, और अभी इनसे फिट करवाते हैं, फिर घर को चलते हैं। तो फाइनली जी हमारा टायर फिट हो चुका है और अभी डीसी से नीचे उतार रहे हैं और हम घर को चलते, फिर घर जाके ना देखते हैं कोई काम है, ठीक है, वरना घर आराम करेंगे। तो व्यूअर्स अभी मैं रास्ते में आया था तो मुझे याद आ गया कि मैं अपने ईवो जो है ना वो 261 में ही भूल आया हूँ। वो लाची भाई जो अपने बार्बर हैं उनकी शॉप पे भूल आया हूँ। अभी मैं वापस जा रहा हूँ उनके पास, वहाँ से ईवो उठाते हैं और फिर घर को चलते हैं। तो अभी हम लाची भाई की दुकान पे पहुँच चुके हैं, आपको दिखाते हैं। ये यहाँ पे पड़ी अपनी ईवो, ये मैं भूल गया था, तो अभी इसे उठाने आए हैं, चले लेके चलते हैं। तो फाइनली जी हमें ईवो मिल गई है, वहाँ से मैंने आपको दिखाया अभी। तो अभी हम घर जा रहे हैं, अभी आप सफ़र एंजॉय करें, घर चल के आपसे बात करते हैं। तो मैं घर पहुंच चुका हूँ और आज के ब्लॉग का यहाँ पे एंड करते हैं। जाते हैं तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।